हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार सभी को। आज मैं जिस टॉपिक पे वीडियो बना रही हूँ उसका नाम है बायो एंजाइम। बायो एंजाइम हम कैसे बनाते हैं, कैसे प्लांट्स में यूज करते हैं, इसके बारे में। इसे हम इस्तेमाल करेंगे। इसमें मेरे काम का बोतल है, इसे फेंकने की ज़रूरत नहीं है, कबाड़ी को देने की ज़रूरत नहीं है। ओके। ये सामान फेंक रही थी। इसमें है बोतल जो बनाने के लिए है। आज मैं आपको बताऊंगी। इसमें बहुत काम का बोतल है। इसमें है बोतल, मीठा बोतल, जिसमें आज बनाऊंगी मैं बायो एंजाइम। देखेंगे, ये देखिए पहले से जो बना हुआ है बायो एंजाइम, उसके बारे में करीब 2 दिन पहले से नहीं, 2 दिन पहले ही बनाई हूँ मैं। गार्लिक और मिर्ची का, और गुड़। देखिए हल्का सा एयर पास होने के लिए 2 दिन हो, 3 दिन, हफ्ता में आ जाता है, पर जो हल्का हल्का इसे ढक्कन से हटाइएगा तो आवाज़ आता है, बुलबुले जैसा निकलता है, जैसे पेप्सी और कोको कोला का नहीं होता बोतल, उसी टाइप से। देखिए मैं आपको कोशिश कर रही हूँ बबल दिखाने का कि किस तरह ढक्कन लूज की मैं तो बबल निकल रहा है। बबल इसी तरह बनता है। ये बायो एंजाइम का ही ट्रिक है। ये तो मैं आपको पहले बनाई हूँ, उसको दिखा दी, पर बनाने का तरीका भी बताऊंगी कि किस तरह बनाया जाता है। मैं कोशिश कर रही हूँ आपको बताने का कि देखिए ढक्कन लूज है। ढक्कन अब इसको टाइट कर कर शेड वाले एरिया में ही रखिए, धूप में नहीं रखिएगा। तो अब बनाने का तरीका मैं बताती हूँ। एक आपके पास जो भी बोतल हो, जो छोटे मुंह वाला ही ज़्यादा अच्छा होता है। हमारे टेरेस गार्डन, अब ये देखिए गुड़, टेरेस गार्डन के लिए छोटा बोतल का ही इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। इसमें एयर पास अच्छी तरह से बाहर से नहीं निकलेगा। इसमें गुड़ डालेंगे पहले। गुड़ अगर ताज़ा भी हो चाहे पुराना भी गुड़ हो तो चलेगा, आप डाल सकते हैं। और ये मैं बना रही हूँ फूल का, बहुत सारा फूल अभी गेंदे का हो गया था, इकट्ठा हो गया था, तो मैं फूल का बना रही हूँ। वेजिटेबल का भी बना के रखी हुई हूँ पहले, जो मैं यूज कर रही हूँ आजकल। और ये इसमें पहले गुड़ तो देखा आपने कि मैंने डाल दिया है। अब फूल डालकर इसमें पानी डाल दूँगी। पानी आप पूरे बोतल भर कर नहीं डालना है, थोड़ा गैप खोलना है, मतलब रहने देना है गैप को, ताकि उसमें से एयर पास होते रहे। नहीं तो क्या हो सकता है, कभी कभार मतलब नहीं रखिएगा तो बोतल फट भी सकता है। और डेली हल्का लूज कर कर निकालना है। हफ्ता के अंदर इसमें इतना ज़्यादा हो जाएगा, ये बनकर दम पेप्सी जैसा होता है। वो खोलने के बाद ज़्यादा हिलाकर खोलने से बाहर निकल जाता है, तो इसमें भी निकल सकता है। और जब बायो एंजाइम बन जाएगा तो सारा जो मटेरियल है नीचे दब जाएगा। आप 1 हफ्ता के अंदर यूज कर सकते हो, या 2-4 दिन के अंदर भी यूज कर सकते हो। शेड वाला एरिया में मैंने रख दिया। अब यूज करने का तरीका है, इसको ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है। जैसे 1 मग पानी ले लिया, उसमें एक ढक्कन डालकर, ये वेजिटेबल प्लांट्स का जो मैं बनाई थी बायो एंजाइम, उसी का यूज कर कर आपको बता रही हूँ। 1 ढक्कन पानी ले लिया, ये दवाई डाल दिया, बायो एंजाइम दवाई मैं बोल रही हूँ, बायो एंजाइम डाल दिया। और उसे आप किसी भी प्लांट में, कि सॉइल में भी डाल सकते हैं और मिट्टी में भी डाल सकते हैं। सॉरी, मिट्टी में तो डाल ही सकते हैं, स्प्रे भी कर सकते हैं प्लांट्स में।
आपके कीड़े मकोड़े, ये वाला ही जो मैं अभी दिखाई थी, ये पहले देखिए, ये मटेरियल जो बच गया है पानी निकालने के बाद आप स्टोर कर सकते हैं दूसरे बोतल में। इसे जैसे ये लीव्स वाला प्लांट ये बना रही हूँ मैं, लिप्स का, जामुन का मेरे पास बहुत सारे लिप्स मिल गए थे, इसको मिलाकर मैंने इसमें डाल दिया है और ये एक बोतल में मैं स्टोर कर कर रख लूँगी कि कभी भी ज़रूरत पड़े तो यूज कर सकते हैं। ओके फ्रेंड, यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ शेयर करें, कमेंट करें और मेरे साथ बने रहें, ताकि मैं कोशिश करूँगी दूसरा वीडियो लाने का। ओके, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो।